फ्रेंड्स, मैं इंदु मलिक साझा चूल्हा में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज जिस रेसिपी की बात हम कर रहे हैं वो है पाव भाजी। जी हाँ, गोलगप्पे, आलू की टिक्की और मंगोड़े, कुलचे छोले की तरह ये भी एक स्ट्रीट फूड है जो बहुत ही कॉमन और बहुत ही टेस्टी है। जब हम मार्केट में जाते हैं तो स्ट्रीट के किसी भी कोने पर हमें पाव भाजी का एक स्टॉल ज़रूर दिखता है, लेकिन उस समय या तो हम ट्रैफिक जाम में फंसे होते हैं, ड्राइव कर रहे होते हैं, और या फिर अपने काम की धुन में इतने व्यस्त होते हैं कि उस समय सिर्फ अपना काम सूझ रहा होता है और उतर कर पाव भाजी खाना इम्पॉसिबल सा लगता है। लेकिन घर आते हैं तो हमारा मन करता है कि हम पाव भाजी को घर में क्यों ना ट्राई करें। तो मैं भी इसी तरीके से घर में आकर पाव भाजी कई बार ट्राई करती हूँ। इसका एक रीज़न ये भी है कि मुझे ये ज़्यादा हाइजीनिक लगता है, और अगर आप भी मेरी तरह थोड़ा सफाई की तरफ ज़्यादा ध्यान रखते हैं और घर पर आकर इसको ट्राई करना चाहते हैं तो मेरे साथ आज पाव भाजी बनाने की तैयारी में लग जाइए। तो इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, जो सामग्री चाहिए पाव भाजी बनाने के लिए, जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वे है बारीक कटे हुए 2 प्याज, 2 हरी मिर्चें, 2 टमाटर बारीक कटे हुए, 1 शिमला मिर्च, थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ, टमाटर प्यूरे, 1 डंठल गोभी का फूल, थोड़े से मटर और 1 या 2 आलू। मसालों में हमें चाहिए नमक, लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी और गरम मसाला। चलिए, और पाव, इसके अलावा हमें जो चीज़ चाहिए वो है बटर। बटर के बिना पाव भाजी का कोई स्वाद नहीं है, बटर के द्वारा इसका स्वाद दुगना हो जाता है। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगी कि जो सब्जियां पाव भाजी में डलती हैं उनको सबसे पहले कुकर में एक विसल से बॉईल कर लेंगे। अब जैसे मैंने इसमें 2 आलू, गोभी और कुछ दाने मटर के लिए हैं। सबसे पहले मैंने इसमें हल्का सा पानी डालकर इनको एक ही विसल में बॉईल कर लिया है। अब ये सॉफ्ट हो गई हैं, इसको सबसे पहले मैं मैश करूँगी। ये मेरे पास मदानी है जिससे मैं इसको मैश कर लूँगी। इसको इस प्रकार मैश करना है कि ये खूब अच्छे से सारी की सारी सब्जी खूब अच्छे से दब जाए और बिल्कुल अच्छे से मैश हो जाए, बहुत महीन हो जाए। क्योंकि आपने देखा होगा कि पाव भाजी में जो भाजी होती है उसमें वो कोई भी सब्ज़ी खड़ी पोजीशन में नहीं होती, वो सारी की सारी अच्छे से मैश की हुई सब्ज़ी होती है। अब इसमें मैंने 2 आलू और कुछ छोटे छोटे पीसेस गोभी के और इसके अलावा कुछ दाने मटर के एक ही प्रेशर देकर एक ही विसल में अच्छे से बॉईल कर लिया है। और अब इसको मैंने मदानी से या स्पून से आप इसको अच्छे से मैश कर सकते हैं। पाव भाजी बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई गरम करके उसमें घी डालेंगे। हमारी कढ़ाई गरम हो चुकी है, तेल गरम कीजिए। उसके बाद इसमें बारीक कटी हरी मिर्च, प्याज डालिए और इसे 3 मिनट तक फ्राई कीजिए। आँच मैंने तेज़ रखी है ताकि प्याज अच्छे से ब्राउन हो जाए। इसे 2 या 3 मिनट तक अच्छे से सिक जाने दीजिए ताकि इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए। इसमें आप अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकती हैं। देखिए, हमारी छोटी छोटी हरी मिर्चें और प्याज अच्छे से ब्राउन हो गया है। अब मैं इसमें शिमला मिर्च, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डालूंगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। साथ ही साथ बारीक कटा हुआ टमाटर डालूंगी। अब इसे हम 2 या 3 मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। थोड़ा सा धनिया इस समय आप डाल सकते हैं। इसे 2 से 3 मिनट तक अच्छे से मीडियम आंच पर पकाइए।
अब मैं इसमें नमक स्वाद के अनुसार डालूंगी। उसके बाद रेड चिली पाउडर, के बाद इसमें मैं थोड़ा सा गरम मसाला डालूंगी। हल्दी ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो हल्दी थोड़ी सी डाल सकते हैं। उसके बाद मैश की हुई सभी सब्जियां मैं इसमें डाल दूंगी। ये सभी सब्जियां अच्छे से मैश की हुई हैं और मैंने इन्हें इस मसाले में मिक्स कर दिया है। अब इसको हल्के हल्के हाथ से दबाते रहिए ताकि सब्जियां अच्छे से मैश हो जाएं। अब बाकी की बचे हुए टोमेटो प्यूरे मैं इसके ऊपर डालूंगी और मीडियम आंच पर रखकर पूरी सब्ज़ी को अच्छे से कड़छी से या किसी बड़े स्पून से या मदानी से, जैसा भी आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल हो, उससे अच्छे से सब्ज़ी को मैश करते जाइए। थोड़ा सा इसमें मैं पानी मिलाऊंगी क्योंकि मुझे भाजी जो बनानी है वो काफ़ी थिक नहीं बनानी है, उसको थोड़ा लूज़ बनाना है। पाव भाजी का मज़ा बिना बटर के नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा सा इसमें बटर मिक्स करूँगी। पाव भाजी का मज़ा जैसे कि बिना बटर के नहीं है, तो थोड़ा सा भाजी पकाते समय थोड़ा सा बटर इसमें ऐड कर दीजिए। बटर डालने से भाजी का टेस्ट दुगना हो जाता है। हमारी भाजी ऑलमोस्ट तैयार है। इसको अच्छे से दबाइए। आलू, गोभी और मटर जो हमने उबाले थे वो इस मसाले के साथ अच्छे से प्रिपेयर हो चुके हैं। बन चुकी है हमारी भाजी। ऊपर से हम धनिया गार्निशिंग के लिए डाल देंगे। हमारी भाजी बिल्कुल तैयार है। अब इसे सर्व करने के लिए गैस ऑफ कर दिए मैंने। अब इसे हम सर्व करेंगे। पाव भाजी सर्व करने से पहले मैं सारे पाव को काटूंगी और बीच में से इसको 2 भागों में बांट दूंगी। इस तरीके से इसको 2 पार्ट्स में डिवाइड करना है। अब थोड़ा रिफाइंड या आप बटर भी ले सकते हैं, तवे पर डालिए और बंस जो ये मेरे पाव हैं इनको मैं दोनों तरफ से सेकूंगी। सर्व करने से पहले हमें सभी पाव को 2 भागों में बीच में से काट कर फिर गरम तवे पर रखना है ताकि ये भली भांति दोनों तरफ से सिक जाएं। तवे पर आप रिफाइन भी डाल सकती हैं और यहाँ आप हल्का हल्का बटर लगाकर भी इसे दोनों तरफ से सेक सकते हैं। मैं 2 पाव और ले लेती हूँ। मैंने इसमें नीचे तवे पर रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है, आप इसमें बटर का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। देखिए इस तरीके से पाव हमारे दोनों तरफ से सिक रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, मेरी पाव भाजी तैयार है। लग रही है ना ये डिलीशियस।
तो प्लीज़ इसको अपने घर पर ट्राई कीजिए। स्ट्रीट फूड को मैंने होम फूड बना दिया है, आप भी इसे ट्राई कीजिए। और मेरी रेसिपी आपको कैसे लगी प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।